जो फौजा से सरारी है इन्हे एक बयान लाया कि फौजी का कुछ नहीं जानते ते ये तो साढ़े ते बोध ने असी कोई गलत काम नहीं करते असी सरकार दियाँ जो चोर मोरियाँ से असी उन्होंने फड़ते जी पर जब उन्होंने पता लग गया भी ये चोर मोरियाँ फड़न लग गए बई इन्हों हटा दो इस करके हटाता ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਫਸਰ ਆਏ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਪਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਦਿੰਦੇ ਬਾਂ ਸਰਕਾਰ ਖੁਦ ਹੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਹਟਾਤਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪੋਲ ਖੋਲਦੇ ਹਰ ਰਿਪੋਰਟ ਪਾਉਂਦੇ ਸੀ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਗਲਤ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਉੱਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦੇ ਜੀਓ ਜੀ ਟੀਮ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕੀਤੀ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਨਿਕੰਮੇ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦੇ ਇਸ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਤੇ ਬੋਝ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਇੱਕ ਮਾਣ ਪੱਤਰ ਦੇ ਨਾ ਕਿ ਸੈਲਰੀ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਕਦੇ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਮਿਲਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ सन 2017 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਸੀ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਸਕੀਮ ਜਿਹੜੀ ਲਾਗੂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਜੀਓਜੀ ਸਕੀਮ ਸੀ ਚਾ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਰਿਟਾਇਰ ਫੌਜੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਡਿਊਟੀ ਤੇ ਤਾਇਨਾਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਵੱਧਾ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਸਕੀਮ ਖਤਮ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਰਿਟਾਇਰ ਫੌਜੀ ਨੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇੱਕ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਲੈ ਕੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਤੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੁਤਲਾ ਵੀ ਫੂਕਿਆ ਜਾਏਗਾ ਸੋ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਲੈਣੇ ਆ ਤੇ ਜਾਣਦੇ ਕਿ ਪੂਰਾ ਮਾਮਲਾ ਕੀ ਹੈ देखो 2017 के मान सरकार कैप्टन सरकार वालों ये स्कीम चला गई थी जी ओ या जो भी सरकारी भराई स्कीम ने वो हर एक लोड़वंद तक पहुँचाई जाए जिते भी करप्शन का कोई पंचायत का पैसा कोई सेंटर सरकार का पैसा पिंडां दी भलाई वास्ते आउंदा वो सही जगह ते लाया जाए ना कि वह कोई बिचों सारे बिचों खाई जान ते लेकिन हुण ये सारिया असीं स्कीमां दी रिपोर्ट अपने एक पोर्टल बने उत्ते रिपोर्ट पाउंदे साडे जीओ जी उसनूं पहलां जदों कैप्टन सरकार सारे देखदे सी लेकिन जदों दी ये सरकारी ने देखणियां बंद करते उत्ते एक्शन लैणा बंद कर दित्ता क्योंकि इहनां नूं ये पता लग चुक्या सी कि इहदे विच साडे पोल खुलदी आ साडे अफसरां दी पोल खुलदी आ साडे महकमे साडे पोलीटिशियनां दी पोल खुलदी आ ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸਕੀਮ ਨੂੰ ਹੁਣ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਕਾਰਨ ਪੁੱਛੇ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਸਕ੍ਰੈਪ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਮਤਲਬ ਜਿਸ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਅਫਸਰਾਂ ਦੀ ਪੋਲ ਖੁੱਲਦੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਚੱਲੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਫਸਰ ਆਏ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਪਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਦਿੰਦੇ ਇਹ ਮਾਨ ਸਰਕਾਰ ਖੁਦ ਹੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਹਟਾਤਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪੋਲ ਖੋਲਦੇ ਹਰ ਰਿਪੋਰਟ ਪਾਉਂਦੇ ਸੀ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਗਲਤ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਉੱਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਆਪਣਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆ ਫੌਜੀ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਪੱਗਾਂ ਦੇ ਤੇ ਕਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣਾ ਕੱਪੜੇ ਬੰਨੇ ਨੇ ਤੇ ਕਾਲੇ ਝੰਡੇ ਫੜੇ ਨੇ ਇਹ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਜੀ ਇਹ ਜੀ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਜੇ ਜੀਓ ਜੀ ਟੀਮ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕੀਤੀ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਨਿਕੰਮੇ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦੇ ਇਸ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਤੇ ਬੋਝ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਇੱਕ ਮਾਣ ਪੱਤਰ ਦੇ ਨਾ ਕਿ ਸੈਲਰੀ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਕਦੇ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਮਿਲਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਜੀਓ ਜੀ ਨੂੰ 5-5-6 ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਜੋ ਕਦੇ ਤੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਖਰਚਾ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਬਲਾਰਾ ਮਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕਾਂਗੋ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਨੇ ਮੋਟੀ ਪੈਨਸ਼ਨ ਦੀ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਡੇ ਦੇ ਬੋਝ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇਹ ਰੋਸ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਸਾਡੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਹੈ ਫੌਜੀਆਂ ਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਕੱਲੇ ਜੀਓ ਜੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਇੱਕ ਸਾਬਕਾ ਫੌਜੀਆਂ ਦੀ ਔਰ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਫੌਜੀ ਲੁਧਿਆਣਾ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਦਫ਼ਤਰ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਲੁਧਿਆਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਤੋਂ ਆਏ ਹੋ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪੂਰੇ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਨੇ 7 ਤਹਿਸੀਲਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਤਹਿਸੀਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਏ ਆ ਉਹ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡੀਸੀ ਸਾਹਿਬ ਮੰਗ ਕਿੰਨੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੌਜੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ 350 ਦੇ ਕਰੀਬ ਬੰਦਾ ਹੈ 350 ਕਰੀਬ ਬੰਦਾ ਜੀ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਡਿਊਟੀ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੀ ਜੀਓਜੀ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਸਰਵਿਸ ਨਾ ਬਹਾਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਫਿਰ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਰਹੇਗਾ ਉਹ ਜੀ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਅਸੀਂ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹ ਕੱਲ ਨੂੰ ਰੱਖੀ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਸਾਡਾ ਫੈਸਲਾ ਹੁੰਦਾ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਸਟੈਪ ਲਵਾਂਗੇ ਡਾਕਟਰ ਮੇਹਰ ਸਿੰਘ ਇੱਕੋਲਾ ਹੀ ਤਹਿਸੀਲ ਖੰਨਾ ਜੋ ਸਾਡੇ ਸਾਬਕਾ ਸੈਨਿਕਾਂ ਦੀ ਇਹ ਮੰਗ ਹੈ ਬਈ ਅਸੀਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲਾਏ ਸੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਈ ਪੂਰੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਇਹ ਲੋਕ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ ਬਿਨਾਂ ਧੱਕਾ ਅਸੀਂ ਜੋ ਵੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਬਿਲਕੁਲ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਔਰ ਸਹੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਆਟਾ ਦਾਲ ਸਕੀਮ ਹੈ ਪੈਨਸ਼ਨਾਂ ਬੁਢਾਪਾ ਪੈਨਸ਼ਨਾਂ ਮਨਰੇਗਾ ਸਕੀਮ ਹੈ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ 25 ਸਕੀਮਾਂ ਸੀ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਤੇ ਗਰੀਬ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਪਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਜੋ ਪਿਛਲੀ ਸਰਕਾਰ ਸੀ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਵੇਲੇ ਦੀ ਉਹ ਹੱਲ ਕਰਦੀ ਸੀ 6 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਆ ਇਹਨੇ ਇਸ ਤੇ ਲਕੀਰ ਮਾਰਤਾ ਜੋ ਫੌਜਾ ਸਿੰਘ ਸਰਾਰੀ ਹੈ ਇਹਨੇ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਲਾਇਆ ਕਿ ਫੌਜੀ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਤੇ
ये तो साढ़े तो बहुत ने। मैं फौजा सिंह सरकारी ये पुछदा भी ये फौजी ने जिन्होंने 1962-63 कारगिल की जंग जीती है। मैं उन्होंने सवाल करदा भी इस मैं उसनों सवाल करदा कि उस टाइम तेरा बापू या तेरा भाई या तेरा चाचा कोई सी? अगर तेनू फौज के बारे कोई जानकारी नहीं तो तेनों इस तरह के बयान लाने की कोई लोड़ नहीं सी। असी यह संघर्ष साडा चलता रहू जिन्नी देर सानू इहदा मतलब कोई रिजल्ट नहीं मिल जाता असी पूरे पंजाब के फौजी क्या पंजाब के की पूरे हिंदुस्तान के फौजी इकट्ठे कर लेंगे इस संघर्ष लिए, क्योंकि असी कोई गलत काम नहीं करते। असी सरकार दियां जो चोर मोरियां सियां असी उन्होंने फड़ते सी, पर असी फड़ियां भी ने, पर जदों उन्होंने पता लग गया भी ये चोर मोरियां फड़न लग गए बई इन्हों हटा दो, इस करके हटाता। असी जिन्नियां भी रिपोर्टा पाइया ने 2000 रिपोर्ट मेरी पाई हुई आ, लेकिन वो 3% काम होया, इन्हों 1% काम नहीं किया, जीरो ने। बस साड़ी यही मंग आ जिन्ना चाहे असी कोई तनखा नहीं चलते, असी अज भी काम करने कोई भी जिस तरह पत्ता वगैरह नहीं दिता जाता, पत्ता मिलता सी साढ़े को 5-5 पिंड सी, असी अज भी वो पत्ता लैन भी तैयार नहीं, पर सरकार सानू उन्हां काम से दोबारा लावे ता कि सानू पता लग जाए बई हिंदुस्तान के बिच अजे भ्रिष्टाचार खत्म होया जा नहीं होया। नहीं तो सैनिक जड़े ये हुण जाग गए, पहले वाले सैनिक ने असी भ्रिष्टाचार बंद करके ही दम लेंगे। की नाम है जी तुहाडा? कर्नल एच एस कालू। ठीक है जी, अज तुसी इत्थे सारे जिहड़े फौजी पहुंचे हो जिहड़े साबका फौजी ने, की मामला की? मामला यह है कि सीएम ने तो उन्होंने मीटिंग के बच्चे दिखा के कहा कि उन्हें फौजियों के करैक्टर के उत्ते बोलिया कि फौजियों ने जोड़ा गार्डियन ऑफ गवर्नेंस बनाया सी इन्होंने तनखाहें लेंदे ने इन्ने बोझ बने उन्हें इन्ने पैसे किए ने तो कम नहीं किया। उन्हें कहा मैं पूछना चाहना है भी इनू यही पता भी गार्डियन ऑफ गवर्नेंस है कि फौजियों ने तनखा नहीं लेंदे ये जिस जो ग्रुप बनाया सी ये बनाया सी पब्लिक के भले लिए तो जे थोड़ा बहुत ने उन्होंने 11-12-12 हज़ार देंदे सी वो देंदे सी ऑनरेरियम ता कि तुम जो तेल पानी का उत्थे क्योंकि हरेक फौजी ने 4-4 पिंड दिते हुए सी कि उन्होंने ख्याल कर किसी को 3 दो और जाके काम करा जिन्हें गरीब आदमी जिन्हें बेचारे काम नहीं होंगे उन्होंने काम कराते जेने भी गलत काम होंगे सी उन्होंने रोक के रिपोर्टा करते थे। हर जीओ जी जी सर्विस जी लागू की भ्रिष्टाचार रोकने के लिए कि स्कीम सी ये सारे ही उन्होंने गार्डियन ऑफ गवर्नेंस वो कमे ये है भी गवर्नेंस है जी भी पंजाब स्टेट की यू ठीक करना इनू गार्ड करना। अच्छा वो दे विच की है जेड़ा गलत काम करू वो फड़ा जेड़ा राशन दे हुण स्कीम ने एक उन्हों फड़ लो उन्होंने फड़ो जिन्हें पेंशन नहीं दित्तिया उन्होंने फड़ो जेड़े गलत कार्ड बनवाते हैं उन्होंने फड़ो जिन्हें भी गलत काम होंगे सी उन्होंने सारे ये देंदे सी और रिपोर्टा देंदे सी हर रोज़ कि आहा इन्ने फड़े गए इन्ना आ हो गया जिथे भी गलत काम होया पब्लिक के इंटरस्ट के खिलाफ होया जीओ जी रिपोर्ट देंदे सी ते वो एक्शन करते सी और असीं कराते रहे। मतलब जिहड़ियां तुसीं रिपोर्टां बना के दित्तियां जिस तरह भ्रिष्टाचार के खिलाफ जिदा कि चाहे राशन की है चाहे होर जी पेंशन की है तो उन्होंने उत्ते कोई कार्रवाई हुई कुछ इहदी जानकारी होई? बहुते होई काफ़िया तो होई जिहड़े करते सी खिच देंदे सी उन्होंने फड़ के भी आह काम जिहड़ा होया इहनू करो जिहड़े हुण राशन नहीं सी मिलदे उन्होंने राशन कन्या नूं दित्ता वो जिहड़े जिन्ने अथोराइज़ सी उन्हां नहीं सी देंदे उन्होंने कट के देंदे सी वो कटिंग बंद कराई अच्छे सारिआं दे इन्हां नूं जिहड़े करदे की सी भी राशन जोड़े आते थे ना उन्हों पूरा नहीं सी देंदे वो डिपो वाले ना रल के होर ना उन्होंने कट करके खा ली तो जे कि मतलब कि लोग भलाई का काम कर रहे थे पंजाब की जनता के लिए पंजाब के लोगों के खिलाफ बोलिया असी साडा काम हुण उही है हुण इन्हें एक तो करैक्टर से बोलिया एक कहिंदा मैं ग्रुप नूं बंद कर दूंगा गार्डियन गवर्नेंस गार्डियन गवर्नेंस है ये नहीं पता ये खुशहाली दे राखे ने फौजी जिदन हुंदा है उदन सहु खा लैंदा जिदन भर्ती हुंदा है वह कहता है तो उसने अपनी अरदास करके कहता भी मैं तो जान बार दूंगा। मतलब जेडे कि रिटायर फौजी जेडे कि पहले अपना देश के बॉर्डर से जी कि रक्षा हाँ जी तो हूँ जरा कि उन्होंने मतलब कि पद्दी शब्दावली का प्रयोग किया गया उन्होंने आई जो गार्डियन गवर्नेंस बनया सी इन्होंने फौजियों ने यही कहा सी वो कहते सी शुभ कर्म देश शिवा बर मोह है ई है शुभ कर्मन ते कबू ना टरूं ना डरूं जब जाए लड़ूं निश्चय कर अपनी जीत करूं और सिखूं यह गुण तुतों उचरूं जब आपकी औहदे निदान बने अति रण में तब जूझ मरूं के मरना मैं तैयार हैं जेड़े काम लिए तुरै हैं पब्लिक के भले लिए देश के भले लिए वह फौजी करते हैं वह गार्डियन ऑफ गवर्नेंस का बेसिकली यही इशू है भी असी भाई अपनी जान की परवाह नहीं करते
सो ये चक्कर है। जिवें कि हुण जिस तरह की है जी जियो जी जी सर्विस हुण बिल्कुल बंद कर दी गई जी भगवंत मान सरकार दे। हाँ इन्हें कहा भाई मैं बंद करती, मैं नहीं करना, इनू ये नहीं पता भी बंद कराने वाला तू कौन है। फौजियों इन्होंने करते रहना है, सारे फौजी कले जीओ जी नहीं, सारे इकट्ठे होकर एक काम करेंगे। सो असी जिहड़े साबका फौजी जिन्हां नाल असी गलबात कर रहे थे जिन्हां दे विच भारी जिहड़ी निराशा देखने मिल रही है, तो इन्हां दा कहना कि सानू भ्रिष्टाचार रोकण दे लई जिहड़ा कि पंजाब दी कैप्टन सरकार दे वल्लों एक जियो सर्विस दे लई जिहड़ा तैनात किया गया सी, लेकिन हुण जिहड़ी आम आदमी पार्टी सरकार आई है तो जिहदे वल्लों दावे भी जिहड़े किए गए हैं कि असी भ्रिष्टाचार नूं खत्म करांगे, पर सानू जिहड़ा कि उन्हां दे वल्लों जिहड़ी सर्विस जिहड़ी खत्म कर दित्ती गई है, तो उन्हां दे जिहड़ी मान सरकार दे वल्लों साडे तो जी भद्दी शब्दावली का जिहड़ा कि उपयोग किया गया प्रयोग किया गया, लेकिन असं बिल्कुल भी इनू बर्दाश्त नहीं करांगे। सो जिसनों देखते हुए जिहड़े फौजियों के वलों जिहड़ा कि हुण भगवंत मान का जिहड़ा पुतला भी फूकया गया कोर्ट परिसर के बाहर, लेकिन तुहानू दस दईए कि इन्हां दा कहना कि जेकर सानू पहले तरह बहाल ना किया गया जी सर्विस जी जियो जी है जियो जी की जी सर्विस है, अगर सानू मुड़ तो ना दी गई तो साडा जिहड़ा संघर्ष है वह होर भी तिखा किया जाएगा। सो देखना यह होगा कि हुण जिहड़ी पंजाब की भगवंत मान की जी सरकार है इन्हां फौजियों नूं जी सर्विस के द्वारा तैनात करती है या नहीं। होर भी बधेरे अपडेट लई जुड़े रहो साडे चैनल सिटी होम न्यूज़ नाल, कैमरा परसन सलमान के नाल, मैं कपिल कत्याल।